मैं कंक्रीट पंप हूँ। कितने भी ऊंचे इमारतें हो, मैं आसानी से कंक्रीट पहुंचाता देता हूँ। दिन भर वजन उठाते उठाते मेरी पाइपें जलती हैं, फिर भी जब छत खड़ी होती है ना, तब लगता है मेहनत बेकार नहीं गई। मैं कंक्रीट मिक्सचर हूँ रे। मैं बिना रुके घूमता रहता हूँ। अंदर सीमेंट, बाहर धूल, पूरा दिन बस मिलाते मिलाते निकल जाता है। अगर मैं रुक जाऊं तो अंदर का कंक्रीट जाम हो जाएगी रे, और पूरी साइट थम जाती है।